हेलो संबलपुर वेलकम टू माय अनदर मिनी ब्लॉग आमे अनुगुल आसी मोर दीदी घर जेनटा कि मोर मौसी झीर झील करके आमे मैंने आसी दीदी घर का दीदी नहीं देते सब आम जाऊन सर कि दीदी एत जिन पैकिंग करूले ना नाई को मोर दीदी एत भल पासन नाई कहना आम बापा जेनता कि आम फैमिली ट्रिप चली यहाँ आम दीदी घर के आसलु पात्रपड़ा बुल्लु दीदी घर के आसलु तो दीदी आचार नु नहीं ना सब जिन भर दीदी घर आम बहुत जल्दी बाहरी जाइलु और बाटी गला बेले एत सुंदर दर्शन मंगलवार दिन जेनटा कि जय श्रीराम समस्त कमेंट लिखिदेव जय श्रीराम बहुत माकड़ यार से नोटिस कर केते माकड़ दौड़ी दौड़ी आउथले बहुत सारा माकड़ पात्र पड़े एते माकड़ ना तबरे हमें बादाम आइथिलु जेहेतु दीदी और समस्त खाइबार के देथिलु माकड़ माने एते सुंदर सुंदर दिसथिले ना नाई को यार एते माकड़ बहुत माकड़ थिले आ तपर फिर बाटी गला बेले हमें बंडानु माने खाइथिलु सॉरी लंच करिथिलु लंच कला बाद आमर भाई जने रेढ़ाकुल मोर हॉस्टेल रही तो ताके आमे मीटअप करबा लगे जाइथिलु सेनु ताके मीट करिकना तार खाइबार जिनिस जहा माने टिके टिके देकिना आइथिलु तापर फिर हमें मौसी घर के जाइथिलु इटा हमर था लास्ट डेस्टिनेशन जेते एते बुलीचु चारमाल जेनटे कि मोर मौसी घरे हेनु बुलनु ताको नवा घर बनुचे घर देखलु तापर फिर बहुत बुलीथिलु यार आपण माने पूरा केते ब्लॉग देखुन पूरा मौसी मामू दादा नानी एते बुलीथिला मौसी घरे बारी रे पूरा एते सुंदर कुल्था चाष करथिले आ ताकर पछाड़े कमला और खांदिया है यार बहुत सारा कमला होता कमला नहीं कि मैं आसलु मौसी घर के गलु विलेज रे मोर गोटे सुंदर क्यूट सा गोटे सांग रहसन आगु आम पूरा निके मुझे तो मौसी घरे रहबार के जाइसी संगे बहुत ही बुलसी एंजॉय करसी एतके ब्लॉग एंड कर इंटरेस्टिंग ब्लॉग देखबा।